العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. بہت زیادہ دیر سے آپ اور ہم مسجد میں ہیں, میں اب زیادہ وقت نہیں لوں گا. بولیے کتنی دیر میں سننا چاہیں گے؟ 10 منٹ بس کافی ہے نا؟ 10 منٹ میں انشاءاللہ ہم پہلے کوشش کریں گے. دیکھیے یہ سورہ کا نام سورہ بقرہ, پارے کا نام پہلا پارا الف لام میم. بقرہ کے معنی عربی میں آتے ہیں گائے کے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس میں گائے کا ذکر فرمایا ہے 3 سے 4 مقامات پر, اسی وجہ سے پورے سورہ کا نام بقرہ گائے. اب گائے کے نام پہ سورہ کیوں رکھا گیا؟ کہ اس میں گائے کے گوشت کھانے کا تو ذکر نہیں ہے یا اور دوسری بات تو نہیں؟ بالکل نہیں, بالکل نہیں ہے. بات یہ ہے بنی اسرائیل ایک قوم ہے جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو کہتے ہیں, ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 4000 انبیاء اور رسول بھیجے. 4000 اتنی ضدی ہٹ دھرم قوم. موسیٰ علیہ السلام بولے آؤ جنگ میں جانا ہے, تو موسیٰ علیہ السلام نے اذهب انت و ربک, تم بھی تمہارا خدا جاؤ, ہم نہیں آتے. اتنی سخت گفتگو کرنے والی اور انتہائی ضدی قوم. بہرحال یہ کیا کی تھی, اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ کیا تھا کہ 40 دن روزے رکھ کر, پہلے 30 دن رکھا ہے اس کے بعد 10 دن روزے رکھا کے بولے تورات لینے کے واسطے آؤ. سابق میں ایسا ہوتا تھا, ہر کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ لکھ کر ان کو نبیوں کو دیتے تھے. صرف قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو بغیر لکھے سیدھے قلب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. اللہ لکھ کر دیتے تھے یہ ہے یہ ہے یہ ہے سوائے قرآن مجید کی. تو یہ 30 دن, پھر اس کے بعد 10 دن حضرت موسیٰ علیہ السلام 30 دن روزے رہے. روزے رہنے کی وجہ سے معدہ خالی ہو گیا, منہ میں کسی قسم کی بدبو پیدا ہو گئی. بولے رب سے بات کر لیں, ایسی صورت میں کیسے جاؤں؟ تو چنانچہ انہوں نے مسواک کر لیا. مسواک کرنا ہی تھا, وہ بھوک ختم ہو گئی. اللہ تعالیٰ بولے موسیٰ یہ کیا کر دیا؟ روزے دار کی منہ کی بو میرے پاس مشک عنبر سے زیادہ خوشبودار. تو پھر رہو 10 دن. 10 دن رکھا کے جا کے آئے تک قوم کیا کی, ایک سامری جادوگر تھا ان کے پاس, اس نے کیا کیا, ایک گائے کے بچے کو جس میں روح پھونک کر جان ڈال کر جادو کے ذریعے سے اس کو جو ہے سو خدا بنایا تھا. اور بولا یہ موسیٰ کے بھی خدا ہے, ہارون کے بھی خدا ہے, موسیٰ کہیں اور خدا کو تلاش کرنے کے. تو اب اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ تو موسیٰ کو چھوڑ کر, موسیٰ کے رب کو چھوڑ کر گائے کو خدا بنا لیا, اب کیا کرنا. خیر 40 دن اس کی عبادت میں مصروف موسیٰ لے کے آنے تک. اللہ تعالیٰ کیا کہے, فوری طور پہ نیرو کہہ دے. ایک بار کیا ہوا, ان کے خان قبیلے کا ایک بڑا آدمی کو کیا ہو گیا, اس کا قتل ہو گیا. پورے مل کے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آگے بولے ہمارے قبیلے کا فلاں سردار ہے, اس کو لوگوں مار دیے, اب آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ بولو کون مارے اس کو. تو موسیٰ علیہ السلام رب سے دعا کی, بڑا کیسا سوال ہے یہ, میں کیسے جانوں کہ اس کو مارا, کون مارا, کیا جھگڑا تھا؟ تو اللہ تعالیٰ یہ ساری باتیں ایک طرف کر کے بولے موسیٰ تمہاری قوم سے بولو گائے ذبح کرے. یہ اسلوب حکیم ہوتا ہے, اسلوب حکیم بلاغت میں قاعدہ ہے کہ جو پوچھے وہ نہیں بول رہے, جس چیز کی طرف ان کو لے جانا ہے بولیں گے. بولے گائے ذبح کرو, بولتے ہی قوم کو غصہ آ گیا. اجب تخلونا حضوا, مذاق کر رہے ہیں آپ ہم سے؟ ہم پوچھ رہے ہیں قاتل کا نام بتاؤ, آپ بول رہے گائے ذبح کرو. یہ تو بات میں کچھ ہمارے سوال میں اور آپ کے جواب میں کوئی تال میل نہیں ہے. تو موسیٰ علیہ السلام بولے مجھے نہیں معلوم, رب فرما رہا ہے گائے ذبح, اور میں جاہلوں میں سے نہیں ہوں. دیکھو مذاق کرنا جاہلوں کا کام ہے, عقل مندوں کا بھی کام نہیں ہے. قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین. تو بہرحال اب مذاق سجائے تو گائے ذبح کرو بولے تو کوئی بھی گائے لا کے ذبح کر دے تو کافی ہو جاتا تھا. آگے بولے موسیٰ وہ گائے کیسی ہونا, عمر والی ہونا یا جوان ہونا یا چھوٹی ہونا؟ اللہ تعالیٰ بولے نہ عمر والی ہونا نہ جوان ہونا, بالکل درمیانی ہونا. اب تو ذبح کر لینا تھا, شدت والی سختی والی قوم تھی. بولے پھر آگے بولے موسیٰ رنگ کیسا ہونا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ موسیٰ ان سے کہہ دو ایسا خوبصورت رنگ ہونا دیکھنے والے کی نظر بھا جانا, تسر ناظرین
वाले भी खुश लग रहे थे। अच्छा फिर उसके बाद बोले, अच्छा फिर बोले आके मूसा ये खेतों में काम करी हुई हो ना क्या नहीं बगैर काम करी हुई हो। सवाल आप सवाल अल्लाह ताला फरमाए कोई काम तो दूर की बात उसके जिस्म पे एक धब्बा भी नहीं होना ऐसी गाय बोले इंशाअल्लाह ये देखो यहाँ आके इंशाअल्लाह फरमाते हैं अगर इंशाअल्लाह नहीं बोलते तो कयामत तक सवाल जवाब का सिलसिला चलता रहता। तो इंशाअल्लाह बोले गए अब गए ढूंढने के वास्ते गए काम काम इतना आसान था। एक आदमी के पास जंगल में रहता था वो एक ही बेटा था उस माँ का उसने जो है उसके पास देखे आगे बोले जो सिफात बयान करे थे अल्लाह ताला ना ज्यादा उम्र वाली होना ना बूढ़ी होना देखे तो रहे अच्छा खुशनुमा होना और निशानात भी उसके जिस्म पर नहीं होना सारे इंतहाई खूबसूरत गए वो अभी के पास भी जाके पूरे जबरदस्ती बोले बेचो बेचता नहीं जो कीमत बोले दोगे तो बोले ठीक है मेरी माँ से पूछ के आओ। उसकी माँ के पास गया जाके बोला माँ ऐसा लोग आए तो माँ टालने के खातिर बोली ठीक है चमड़ा भर अगर सोना देते हैं तो बेचूंगी तो। अब फिर चंदा करने निकले तलाश करें जेवर वगैरह सब लाए जमा करें और ये जो गाय ये जो आदमी की गाय थी ये माँ का फरमा बरदार था तो माँ की फरमा बरदारी भी साबित हो गई इनकी वो माँ की रकम भी मिल गई। अब लाए गए जिंदा गाय पकड़ के लाए मूसा अलैहि सलाम के पास। बस दिल में सोच रहे थे कि ये हमारा खुदा है अब मूसा क्या करते कि नहीं मिल लाए पूरी गाय लाए मूसा अलैहि सलाम मैं क्या करना जुबा करो जरा गौर फिक्र में आ गए गाय जुबा करो तो मालूम होता कौन मारा कौन मारा जुबा करो। अब क्या करना मूसा तो अच्छा ठंडी हो गई तो उसको पूरी बचा ले दम निकल गए तो अब क्या करना बोले ठीक है जो आदमी मरा हुआ है तुम्हारा उसको लाओ करीब लाए इसकी दुम से उसको मारो ये मुर्दा गाय की दुम से उसको मारे फअहया अल्लाह ताला उसको जिंदा कर दिया। और उन बोला कदरनी फुलान इब्न फुलान फुला फुला मिलके मेरा कत्ल किए बोला फिर मर गया। तो अल्लाह ताला इस वाक्य से बताना चाहते हैं कि हम चाहे तो उस मुर्दे को किसी भी सूरत में जिंदगी दे सकते थे लेकिन तुम्हारे हाथों गाय को जमा करके ये बताना चाहते हैं कि ये खुदा नहीं है। अगर ये खुदा होता तो इस पे मौत आनी कैसे हो सकती। तो बस ये फलसफा उस दिन से चला आ रहा है गाय को खुदा मानने का। तो बहरहाल ये वाकया इसमें है फिर उसके बाद तफसीली वाकया और भी है लेकिन मैं इंतहाई इख्तिसार के साथ आपको बयान करूं और इसमें मूसा अलैहि सलाम के तूर पे जाने और उसके बाद हाँ एक बात है इसमें हफ्ते के दिन मछली के शिकार से इनको रोका गया। इस उम्मत में भी बाज़ लोग समझते हैं कि हफ्ते के दिन शिकार नहीं करना चाहिए तो बोले ये उम्मत मूसा में था या नहीं है आप हर दिन शिकार कर सकते हैं यहाँ पर मछली का। और बाद हजरात का ख्याल है कि सहरी में अंडा मछली नहीं खाना हर चीज खा सकते हैं जो हलाल है। उसके बाद माँ बाप के साथ अच्छा सुलूक यतीमों के साथ मिस्किनों के साथ और खुसूसन लोगों के साथ वक्ना से मुस्ना लोगों के साथ अच्छा सुलूक करो इसका भी जिक्र है। फिर हजरत अम्बिया इकराम को दीगर कौमों में भेजे जाने का भी जिक्र है। इसी तरीके से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक शान है इसमें कि अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राईना ईमान वालों राईना ना कहो। असल में राईना जो है ये गाली का कलीमा था यहूदियों के पास राईना के माने उनके पास आते थे अय चरवाहे। ये सहाबा नऊज़ बिल्ला सुम्मा नऊज़ बिल्ला सहाबा के दिल में ये ख्याल भी नहीं होता था राईना के माने हम ये ले रहे हैं राईना के माने ऐ अल्लाह के रसूल हम पर रियायत कीजिए दोबारा फरमाइए। अल्लाह ताला बोले कि तुम क्या माने ले रहे हो मुझे मालूम है लेकिन यहूद ये समझ रहे हैं कि तुम अपने मोहम्मद को चरवाहे का लफ्ज बोल रहे हैं लिहाजा वो लफ्ज राईना ही हटा दो डिक्शनरी में से तुम्हारे से या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राईना राईना मत कहो तो फिर क्या कहो उन्ज़ुरना या रसूलल्लाह अल्लाह के रसूल नज़र करम फरमाइए और बार बार मेरे नबी को ज़हमत मत दो वस्मऊ गौर से सुनो एक बार बोले तो दोबारा बोलो बल्कि पीछे मत पड़ो बस पढ़ो और से सुनो। इसमें बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब को बताया गया है।
उसके बाद यहूदियों और नसरानियों के क़िबले और उनके यानी लड़ाइयों का एक छोटा सा एक जिक्र किया गया है, और इसमें कुरान मजीद के तिलावत का इसमें एक लफ्ज़ आया है। तीन लफ्ज़ कुरान मजीद इस्तेमाल करता है, तिलावत, क़िराअत, तरतील, यहाँ पर तिलावत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शान अल्लाह यहाँ पर पूरे उनकी शान बयान फरमाया, और इस्माईल अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को काबतुल्लाह की सफाई का हुक्म दिया। इसीलिए मस्जिद की सफाई इन्हीं के हुक्म से मिलती है। मस्जिदों को साफ सुथरा रखना किसके लिए? नमाजियों के लिए। लिताइफीना, वो काबतुल्लाह है वहाँ पे तवाफ होता। वला आकिफीना, एतिकाफ करने वालों के लिए। वर रुका अस्सुजूद, रुकू करने वाले और सजदा करने वाले यानी नमाज पढ़ने वालों के लिए। हमेशा मुसल मस्जिदों को यानी मुअत्तर रखना, खुशबूदार रखना, और क्या कहते हैं, हमेशा सफाई। मस्जिद में कचरा देखे फौरन उठा के जेब में डाल लेना, जब बाहर गए वक्त उसको बाहर फेंक देना, फिर इसका इंतजाम करना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तामीर काबा के बाद से फारिग होके अल्लाह ताला से दुआ किए, इलाही अब यहाँ पर बुजुर्गाने दीन खैर तफसील बहुत है, मैं बहुत शॉर्ट अंदाज में बोलूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबतुल्लाह की तामीर से फारिग होके अल्लाह के हुजूर दुआ किए, इलाही क्या दुआ किए देखिए। जैसे एक मजदूर पूरी मजदूरी करने के बाद अपने मालिक के सामने खड़ा हुआ, खड़े होकर कह रहा है इलाही, अब वो मजदूर कह रहा है कि मेरे मालिक मेरी मजदूरी दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम दोनों मिलकर दुआ कर रहे हैं, इलाही तेरे हुक्म के मुताबिक मैंने काबतुल्लाह बना दी, अब मुझे इसकी मजदूरी चाहिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि पूछो क्या पूछना हो, तो बोले कुछ भी नहीं, हमारी नस्ल में एक रसूल है। सुभान अल्लाह। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ल बनी इस्माईल की तरफ जाता है, बनी इस्माईल औलाद याकूब बनी इसराइल में नहीं जाता। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ल इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल हुजूरियत और उनकी औलाद में जाता है। ये आपने दुआ की और अल्लाह ताला ने इस दुआ को कबूल किया। उसके बाद पारे दुआ दूसरे पारे का आगाज होता है, इसमें तहवील या क़िबला, क़िबला जो बदला था। साबिका किताबों में ये लिखा हुआ था कि वह नबी आखिर उस जमा को अल्लाह तबारक तआला उनकी मर्जी के मुताबिक क़िबला बदलेगा। तो पहले क़िबला इधर था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 16 या 17 महीने इधर ही रुक करके नमाज पढ़ते थे। यहूद वगैरह सब खुश थे, चलो ये नबी हैं हमारे क़िबले की तरफ रुख करते हैं, लेकिन इनका नसब बनी इसराइल से नहीं है, बनी इस्माईल से है। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्याल हुआ कि क़िबला बदलना चाहिए, तो आपको आपकी अदा को अल्लाह ने इतना पसंद फरमाया, कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस समा, ऐ हबीब हम जान रहे थे आपका आसमान की तरफ बार बार चेहरा करना, चलो अब यहाँ पर अल्लाह अहकाम नाफिज़ कर दिए, फलन वलियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, अभी हम आपको उस क़िबले की तरफ मोड़ देते हैं जिसको आप चाहते हैं। देखो ये रब इस कदर शान वाला है, हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के मुताबिक क़िबले को बदल दिया है। अच्छा एक बात, हमारे शेखुल हदीस फरमाया करते थे कि क्या मुश्किल थी अगर क़िबला इधर भी होता, ऐनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, जहाँ भी है जिधर भी रुख करो उधर अल्लाह की ज़ात है, इधर ही क्यों? तो उसकी वजह ये बताते कि देखो आदमी को अपने बाप दादा की चीज़ों से लगाव होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माईल अलैहिस्सलाम हुजूर के आबा व अजदाद हैं, और इनका बनाया हुआ क़िबला है, काबा इनका बनाया हुआ है, और हुजूर की आयन ख्वाहिश थी कि जगह जगह अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहिम मिल्लत इब्राहिमी पर हुक्म दिया है, वत्तबिउ मिल्लत इब्राहिम हनीफा, तो क्यों ना हो नमाज में क़िबला भी इन्हीं का हो। चुनाचे आपको क़िबले की तरफ हुक्म दिया गया, और ये आयत को तीन बार लाया गया है, एक बार हजर का, एक बार सफर का, और एक बार मुकर्रर, यानी सफर में भी है तो इसी क़िबले की तरफ रुख करना है, इस तरीके से इसका जिक्र किया गया है। अब यहाँ पर बार बार पहले पारे में भी आया है इस्तईनु बिस्सबरी वस्सला, नमाज से और सब्र से मदद मांगो, इन्नल्लाह मअ सबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। एक है शाकिर और एक है साबिर, शाकिर के माने आते हैं शुक्र करने वाला, साबिर के माने आते हैं सब्र करने वाला। शाकिर शुक्र करेगा तो नियमत में इजाफा होगा, साबिर सब्र करेगा तो नियमतें तो मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन अल्लाह का साथ भी इसको मिलेगा। तो इसीलिए शाकिर और साबिर का दर्जा अगर देखा जाए तो साबिर का दर्जा बढ़कर है, शुक्राना कर भी सकता नहीं भी कर सकता, लेकिन सबर में शुक्र खुद ब खुद दाखिल है। तो ये हुआ साबिरी, फिर शुहदा की हयात का इसमें जिक्र हुआ कि वो मुर्दा ना पढ़ो,
امام شافعی رحمت اللہ علیہ یہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اصل میں یہ پانچ چیزیں ہیں، خوف، بھوک، مالوں میں کمی، جانوں میں کمی، اولاد میں کمی، ثمرات کے معنی اولاد، پھل. تو یہ امام شافعی فرماتے ہیں کہ یہ تو بظاہر الفاظ ہیں لیکن اس میں زکات کا اور نماز کا حکم ہے. نقسم من الاموال، اموال میں کمی کا مطلب زکات ادا کرو. ونقسم من الانفسی، اور نفس میں کمی کا مطلب نماز ادا کرو. عبادت مالیہ کا بھی ذکر ہے، عبادت بدنیہ کا بھی اس میں ذکر ہے. صلی اللہ تعالیٰ وسلم علی خیر خلقہ و آلہ و اصحابہ اجمعین. ربنا تقبل منا الفاتحہ.